अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आसिफ। आप देख रहे हैं आसिफ ब्यूटी टिप्स एंड मेडिसन। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूं। तो दोस्तों, आपके लिए एक सिरप लेकर आया हूं जो पुरानी से पुरानी खांसी का मुकम्मल खात्मा करता है। खांसी बलगम वाली हो या खुश्क, बच्चे को हो, बड़े को हो, बूढ़े को हो, किसी को भी हो, इसकी डोज मैं आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह आप मुस्तफ़ीद होंगे। तो दोस्तों, चलते हैं मेडिसन के बारे में बताता हूँ। मेडिसन का नाम है C5P। एप्पल कंपनी की है। इसकी प्राइस है 96 रुपये 96। पाकिस्तान के हर अच्छे मेडिकल स्टोर से मिलेगी आपको। बड़े के लिए डोज है जो अडल्ट है, 2-2 चम्मच 4 टाइम पीना है। जो 15 साल से 20 तक है वो 1.5-1.5 चम्मच 4 टाइम। जो 10 साल की एज तक हैं वो 1-1 चम्मच 4 टाइम। और जो छोटे बच्चे हैं 10 साल से कम, उनको हाफ हाफ चम्मच 4 टाइम देना है। खांसी चाहे जिस किस्म की भी हो, इसका मुकम्मल खात्मा कर देगी। तो दोस्तों, आपसे एक अपील है कि मेरा चैनल अगर अच्छा लगे, मेडिसन अच्छी लगे, तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस कर दें और वीडियो को मुकम्मल देखा करें ताकि आपको टोटल चीज़ें समझ आ सकें। तो आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।